ये एक ग्रे पैरेट का बेबी है, बहुत ज़्यादा क्यूट है, बहुत ज़्यादा प्यारा है। ये जब मेरे पास आया था तो ये 2 मंथ का था, अब माशाल्लाह से बहुत बड़ा होता जा रहा है। और इसकी जो ग्रे पैरेट की एक बहुत ज़्यादा खूबी ये है कि इसका जो ब्रेन है वो एक्जॉटिक बर्ड से सबसे ज़्यादा बड़ा है और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बर्ड इसका लक़ब दिया गया है। और ये माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा अच्छी टॉकिंग करता है। अब तो ये टॉकिंग करने लगा नहीं है, जब टॉकिंग करेगा तो ही बता सकूँगा। ये अभी माशाल्लाह से 1 ईयर के करीब होने वाला है और अब माशाल्लाह से फ्लाई कर रहा है। बाकी ये है कि अभी टॉकिंग पे नहीं आया। ये आप इसकी एक्टिविटी चेक करें।